आप सबने कभी न कभी तोते को बोलते हुए तो जरूर देखा होगा, पर क्या आपने कभी सोचा है कि तोता कैसे बोल पाते हैं? चलिए इसके पीछे की वजह हम आपको बताते हैं। दरअसल दोस्तों, वैज्ञानिकों के मुताबिक बोलने की क्षमता रखने वाले पक्षियों के दिमाग में वोकल लर्निंग को कंट्रोल करने वाला एक केंद्र यानी कि सेंटर होता है, जिसे कोर कहते हैं। लेकिन तोते के दिमाग में इस कोर के अलावा एक शेल भी पाई जाती है जो बोलना सीखने में मदद करती है। तोते की कुछ स्पीशीज में ये शेल नॉर्मल से कुछ बड़ी पाई जाती है, जिसके चलते वो ज्यादा अच्छे तरीके से इंसानों की आवाज नकल कर पाते हैं।